الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی تلاوت کون کرے گا جی جی تلاوت کرنے کے لیے ہے کوئی ہم شروع کرتے ہیں آواز آ رہی ہے آن لائن چلیں شروع کرتے ہیں اچھا جی پچھلی کلاس میں سوال ہوا تھا گھوڑے کے حوالے سے حلال ہے یا نہیں بہرحال اکثر علماء کا یہی موقف ہے کہ یہ گھوڑا حلال ہے اور بخاری کی احادیث سے انہوں نے استدلال کیا ہے بہرحال اختلاف بھی ہے اس میں اختلافی مسئلہ ہے بہتر ہے جو متفق علیہ چیزیں ہیں انہی کو ہی انسان کنزیوم کرے انہی کو ہی کھائے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون اے لوگو جو ایمان لائے ہو ان پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون اللہ کا شکر کرو اگر تم اس کی عبادت کرتے ہو بے شک سوائے اس کے نہیں ہم نے حرام کر دی ہیں تم پہ مردار کو خون کو خنزیر کے گوشت کو اور وہ جو غیر اللہ کے نام پہ نامزد کر کے کھائی جائیں فمن استرا لیکن اگر کوئی مجبور کر دیا گیا یا پھر ایسی حالت میں جب کچھ کھانے کو نہیں ہے تو دو شرائط کے ساتھ کہ پہلی کون سی شرط غیر باغن حد سے بڑھنے والا نہ ہو ولا عادن عادت بنانے والا نہ ہو تو پھر اس پہ وہ کھا سکتا ہے فلا اسم علی اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ تعالی معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب یشترون به ثمنا قلیلا اولئک ما یأکلون فی بطونہم الا النار ولا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم بے شک وہ لوگ یکتمون جو چھپاتے ہیں اسی سے ملتی جلتی آیت پہلے بھی گزری تھی کہ وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ما انزل اللہ من الکتابی وہ جو اللہ نے نازل کیا کتاب سے یعنی تورات سے اللہ نے جو نازل کیا اس کو چھپاتے ہیں وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا اور اس کو بیچ دیتے ہیں قلیل مال کے تھوڑے سے مال کے عوض ان آیتوں کو اور اس وحی الہی کو بیچ ڈالتے ہیں یعنی احکام کو تبدیل کر دیتے ہیں یا پھر احکام کو چھپا دیتے ہیں حلال کو حرام حرام کو حلال کر دیتے ہیں ان چیزوں کے بارے میں کہا کہ جو ان کو چھپاتے ہیں اور کم مال کے عوض بیچ دیتے ہیں اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار وہ لوگ نہیں یاکلون نہیں کھا رہے فی بطونہم اپنے پیٹوں میں یعنی اپنے پیٹوں میں نہیں ڈال رہے الا النار سوائے آگ کے ولا یکلمہم اللہ اور نہ اللہ ان سے کلام کرے گا یوم القیامہ قیامت کے دن نہ اللہ ان سے کلام کرے گا ولا یزکیہم اور نہ ان کو پاک کرے گا
वलहुम अज़ाबुन अलीमुन, उनके लिए दर्दनाक अजाब है। यश्तरूना बिही समनन कलीला, कम माल के बस बेच देते हैं। तो उसका मतलब क्या हुआ, ज्यादा माल लेके बेची जा सकती है? नहीं, बल्कि कीमत ही नहीं ली जा सकती, बदला ही नहीं जा सकता। यानी उनका कहना यह है कि दुनिया की थोड़े से फायदे के लिए समनन कलीला, बड़े कीमत ही बहुत ज्यादा क्यों ना हो, लेकिन दुनिया का जो माल मता है, जो साधो सामान है, वो जितना भी क्यों ना हो वो कलील ही होता है। कुल मता दुनिया कलील, कह दीजिए दुनिया का माल मता जो है ये कलील, थोड़ा सा ही है। आप अरबों रुपए ही क्यों ना लौटा दे, थोड़ा सा ही है कयामत के मुकाबले में, क्या आखिरत की जिंदगी के मुकाबले में। या इन इन आयतों को सही बयान करने के अवज में जो इंसान को अजर मिल सकता है, उसके मुकाबले में दुनिया का माल मता पूरी दुनिया ही खर्च क्यों ना कर दें, वो बहुत थोड़ी सी है। जैसे हदीस में आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और इस हदीस की बड़ी अच्छी किसी ने एक एक मिसाल भी दी। ने पूछा कि भाई दुनिया में सबसे अमीर तरीन आदमी कौन है? हाँ जी, बताएंगे आप लोग दुनिया का अमीर तरीन आदमी कौन है आज की तारीख में? दुनिया की न्यूज खबर भी है आपको या नहीं? जेफ बेजोस। हाँ, एक हफ्ते में चेंज हो गए, पिछले हफ्ते कौन था? हाँ जी, पिछले हफ्ते एलन मस्क ऊपर आ गया था फर्स्ट पोजीशन पे। लेकिन एक ही हफ्ते में पता नहीं कितने बिलियन डॉलर की उनकी वैल्यूएशन में कमी हुई, और वो फिर वापस दूसरे नंबर पे आ गए। जेफ बेजोस जो है वो नंबर वन पे आ गए। और जेफ बेजोस अमेज़न के जो भी फाउंडर हैं, बहरहाल तो किसी ने वीडियो बनाई, उन्होंने कहा भाई दुनिया के 10 अमीर तरीन आदमी, उन्होंने 10वें नंबर का बंदा जिक्र किया, 9वें का जिक्र किया, 6ठे का, 5वें का, 4थे का, चौथे के बाद तीसरे का। आज अब मैंने आपसे सवाल किया उसमें दूसरा कौन होगा? दूसरा एलन मस्क है, फर्स्ट पे जेफ बेजोस है, जो भी उसकी प्रोनाउंसिएशन है मुझे नहीं पता। तो अब सवाल ये होता है भाई नंबर वन पे कौन है? नंबर वन पे, तो उसने कहा कि वो शख्स जो फजर की 2 सुन्नतें फर्ज से पहले पढ़ लेता है, वो दुनिया का अमीर तरीन आदमी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया फजर की जो 2 रकातें हैं, 2 सुन्नतें हैं, ये दुनिया वमा फीहा खैरुम मिन दुनिया वमा फीहा, दुनिया और जो कुछ है उससे बेहतर है। तो 2 रकात अगर इंसान ने फजर पढ़ ली, वो ये है दुनिया की दौलत, ये है दुनिया की कामयाबी। अगर इंसान इसी से ही महरूम है और दुनिया के थोड़े थोड़े माल के पीछे भाग रहे हैं, आज है कल नहीं है, और उसकी कोई वैल्यू नहीं है कुरान दीस या अल्लाह रसूल की नजर में। अमीर तरीन आदमी वो है जो डेली फजर की नमाज से पहले, फजर के वक्त में फजर की 2 रकतें अदा करे। कभी कभार इंसान की आंख देर से खुल जाती है, सिर्फ फर्ज पढ़ने का वक्त बाकी रहता है, तो उस वक्त फर्ज पढ़ ले, जब सूरज तुलू हो जाए उसके बाद भी फजर की 2 सुन्नतें पढ़ी जा सकती हैं। फराइज के बाद भी, देर से उठा मर्द है, मस्जिद में गए, मस्जिद में फजर की जमात खड़ी हो गई, अब क्या करें, 2 रकत पीछे खड़े होके नवाफिल या सुन्नतें अदा करें? अक्सर हमारे भाई हम मस्जिद में देखते हैं, जब मस्जिद में नमाज खड़ी होती है और वो पीछे सुन्नतें अदा कर रहे होते हैं। बहरहाल इख्तलाफी मसला अपनी जगह हो सकता है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब फर्ज की नमाज खड़ी हो जाए उस टाइम पे कोई नमाज नहीं होती। जब एक चीज की रुखसत है, अल्लाह के नबी सल्लम ने, यानी इन सुन्नतों को हम बाद में पढ़ सकते हैं, यानी ला सलाता बाद सुबह इल्ला रकअत अल फजरी, सुबह के बाद कोई भी नमाज नहीं होती सिवाय 2 फजर की सुन्नतों के। इसका मतलब यही है कि फजर के बाद ये रकातें अदा की जा सकती हैं। तो अगर आप, यानी इतनी जरूरी है कि अगर आप मस्जिद में गए, जमात खड़ी है, तो पहले जमात पढ़ें, लेकिन उसके बाद सुन्नतें पढ़ लें, लाजमी पढ़ लें। क्यों? क्योंकि सुन्नतें अदुनिया व माफिया से बेहतर है। जी, सवाल आ गया, पहलवान वो है जो गुस्से पर काबू रख सके, इस तरह की हदीस भी है ना सर?
जी नहीं, हदीस यही है, लैसल, हाँ अल्फाज निकल गए, लैसा मतलब मजबूत शख्स वो नहीं है कि जिसको गुस्सा आए, और लैसा शदीदु, जय लैसा शदीद, शदीद मजबूत वो शख्स, जैसे उन्होंने पहलवान का लफ्ज इस्तेमाल किया, वो शख्स नहीं है कि जो दूसरे पे हावी आ जाए, ठीक, लेकिन अशदीदु, शदीद वो शख्स है कि जो अपने गुस्से पे काबू पा ले। तो इसका टॉपिक से तो बहरहाल ताल्लुक नहीं था, लेकिन असल बात यह हो रही है कि दुनिया का मता कलील है, माल जितना भी हो, यश्तरून बिही समनन कलीला, थोड़े से माल के वजह वो बेच रहे हैं, और अल्लाह कयामत में उनसे कलाम नहीं करेगा। कलाम नहीं करेगा तो क्या होगा? नहीं, कलाम तो करेगा, लेकिन वो कलाम मोहब्बत के साथ नहीं होगा। वला युकल्लिमु मा जज्र व तौबीखी, अल्लाह ताला उनके साथ डांट डपट के साथ उनके साथ कलाम करेगा जो ये काम कर रहे होंगे। उलाइकल्लदीन अश्तरौ अद्दलालता बिलहुदा, यही वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही के बदले हिदायत के बदले गुमराही खरीद ली, और मगफरत के बदले अजाब को उन्होंने खरीद लिया। फमा असबरहुम अलन नार, वो कैसे आग में जाने से सबर करेंगे, यानी वो उस फौरन ही उनको आग में डाल दिया जाएगा। ज़ालिका बिअन्नल्लाह नज़्ज़लल किताबा बिलहक्की, यही वो बात है कि जिस चीज के साथ अल्लाह ने किताब को हक के साथ नाजिल किया। वइन्नल्लज़ीन अख्तलफू फिल किताबी, और जो लोग इस किताब में, फिल किताब, किताब में दोनों माना हो सकते हैं, कुरान या तौरात, दोनों में इख्तलाफ करते हैं, लफी शिकाकिन बईद, वो बहुत ज्यादा शिकाक में है, शिकाक का माना मुखालफत में है। यानी इंसान जो भी ये सारे काम करे, आज की तारीख में भी दीन को थोड़ा सा माल लेके तब्दील कर ले, थोड़ी सी शोहरत के लिए, लोगों की तारीफ के लिए, लोगों का अच्छा वोट लेने के लिए, लोगों के नजरों में एप्रिसिएशन हासिल करने के लिए दीन के अहकाम को तब्दील करे, या उनमें थोड़ी सी लचक भी दिखा दे, अगर इन मकासद के लिए है, तो फिर वो भी इस जो सजाएं हैं उसका उसको पाने वाला हो जाएगा। यहां पे रुकू खत्म होता है। आगे फिर इंसान को ये बात याद दिलाई जा रही है कि किसी तरफ रुख करके नमाज पढ़ना ये मकसूद नहीं है, बल्कि अल्लाह का हुक्म मानना कि किस तरफ नमाज पढ़नी है वो ज्यादा मकसूद है। लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम, अरे पहले इतनी सारी बातें गई हैं, हो सकता है अब दिल में कोई ना कोई कंफ्यूजन या डाउट अभी भी बाकी रह गया हो कि भाई यहाँ जाके करना ज्यादा नेकी की बात थी, अच्छा यहाँ पे पीट करके, यहाँ पे रुख करके, किबला करके नमाज पढ़ना ये ज्यादा नेकी की बात थी। फरमाया लैसल बिर्रा, नेकी ये नहीं है, अन तुवल्लू वुजूहकुम, ये कि तुम फेर लो अपने चेहरों को, क़िबल अल मशरिक़ वल मगरिब, मशरिक और मगरिब की जानिब, क़िबल जानिब, वलाकिन अल बिर्रा, लेकिन नेकी क्या है? अब इसके आगे पूरी एक लिस्ट है नेकी की। नेकी क्या है? इस आयत के बारे में इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह, आपको पता होना चाहिए, मोहम्मद बिन इस्माइल अल बुखारी रहिमहुल्लाह, जिनको अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस का लकब हासिल है, सही उल बुखारी के बारे में है, असहुल कुतुबी बाद किताबिल्लाहि अज़्ज़ा वजल, ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल की किताब यानी कुरान के बाद सही तरीन किताबों में से है, कि जो आसमान के नीचे पाई जाती है, यानी इससे ज्यादा सही किताब कोई नहीं है, और मुअत्ता इमाम मालिक के बाद और दीगर और एक दो किताबों के बाद सबसे ज्यादा जो शोहरत किसी किताब ने पाई है हदीस की, वो इमाम बुखारी की अलजामे असही है। इमाम बुखारी कहते हैं कि इस किताब में जो कुछ भी मैंने दाखिल किया है वो सही है, जो चीज मैंने इसमें दाखिल की है वो सही है, यानी सारी सही हदीस नहीं दाखिल की, लेकिन जो कुछ दाखिल किया है उसके बारे में वो दावे के साथ कहते हैं कि ये हदीस सही है। इसके साथ साथ इमाम बुखारी की इस किताब को जब आप खोलेंगे तो आपको एक और खासियत, खास एक और स्पेशलिटी मिलेगी इसमें, कि इसमें किताब में सिर्फ हदीसें मौजूद नहीं है, या हदीस टॉपिक वाइज मौजूद नहीं है, या कह लीजिए कैटेगरी वाइज,
कि तहारत की हदीसें, नमाज की हदीसें, जक़ात, बुयूज, हज, निकाह, तलाक, इनकी हदीसें इस तरह से मौजूद नहीं है। इस तरह से आपको सही मुस्लिम में हदीस मिलेंगी। आप आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह तीसरे चौथे साल में जब बुखारी और मुस्लिम पढ़ेंगे आपको इस तरह से अहादीस सीखने को देखने को मिलेंगी। तो इमाम मुस्लिम ने तो इस तरह किया, लेकिन इमाम बुखारी ने थोड़े मुख्तलिफ तरीके से किए। इमाम बुखारी ने किस तरह किए? इमाम बुखारी ने एक तो कैटेगरी तो बांधी किताब उस्सलात, लेकिन किताब उस्सलात के अंदर भी हर तीन चार हदीसों को एक टॉपिक दिया और उन टॉपिक को कहते हैं इमाम बुखारी का तर्जमतुल बाब। इन्होंने एक टॉपिक कायम करते हैं किसी भी हदीस को या दो तीन हदीस को लाने के लिए एक टॉपिक बनाते हैं इमाम बुखारी, और उस टॉपिक को इमाम बुखारी की फिक्र करार दी जाती है। इमाम बुखारी का फहम, इमाम बुखारी के जो मसाइल, जिन जो मौकफात हैं उनके, उनकी जो ओपिनियंस हैं जो अहादीस से निकाले जाते हैं, वो उसके अंदर पाए जाते हैं। यानी इमाम बुखारी के बारे में कहा जाता है इमाम बुखारी बहुत बड़े फकीह थे, सिर्फ मुहद्दिस नहीं थे, फकीह भी थे। फकीह से मुराद यानी सिर्फ अहादीस को हिफ्ज नहीं किया हुआ था, हिफ्ज करने के साथ साथ उनकी अहादीस में उनका फहम भी बहुत ज्यादा था, मसाइल पे भी बड़ा उबूर था। यानी जिस हदीस से कोई मसला निकलता है, कोई रूलिंग निकलती है, उसमें भी इमाम बुखारी बड़ी महारत रखते थे। तो कहते हैं फिक्हुल बुखारी फी तराजमी ही, इमाम बुखारी की जो फिक्ह है उनके तराजम, तर्जमतुल बाब, जो वो टॉपिक बांधते हैं उसके अंदर है। ये बातें क्यों की सारी बात, या बुखारी, सही बुखारी का जो आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देना था, उसका मकसद ये था कि इमाम बुखारी इस आयत को, अच्छा इमाम बुखारी आप देखेंगे कि उन तर्जमतुल बाब के नीचे बाज़ औक़ात आयतें भी लाते हैं, क्योंकि इमाम बुखारी किताब सिर्फ हदीस की किताब नहीं है, बल्कि इमाम बुखारी किताब कहा जाता है फिक्र की किताब है। टॉपिक बांध के नीचे आयतें भी ले आते हैं कुरान की अपने मसले को वाज़े करने के लिए। तो इमाम बुखारी इस आयत को किताबुल ईमान में लाए हैं, किताबुल ईमान में लाए हैं, और टॉपिक उन्होंने बांधा है बाबू उमूरिल ईमानी, बाबू उमूरिल ईमानी के बाब इस बारे में, टॉपिक इस बारे में, किस बारे में? ईमान के उमूर के बारे में, ईमान के कितने मामलात हैं, ईमान के कितने ब्रांचेस हैं, ईमान के कितने शोबाजात हैं। यानी ये बताने के लिए कि ये आयत ईमान के तमाम तर शोबों को अपने अंदर शामिल कर चुकी है, तमाम तर जो ब्रांचेस हैं उनको अपने अंदर समूह लिए हैं। और ईमान, और इससे एक और मसला उन्होंने साबित करना चाहा कि ईमान जो है वो अमल में, ईमान में अमल दाखिल है, अमल ईमान का हिस्सा है। ऐसा नहीं है, ये मैंने शायद पहले बताया था कि इंसान अमल ना भी करे ईमान वैसे का वैसा ही रहे, नहीं। अल ईमान यजीदु बित्ता, ईमान इताअत के काम करने से, नेकी काम करने से ऊपर होता है, वह यनकुसु बिल मासिया, और मासियत के साथ नीचे होता है। अल ईमानु ईमानु यजीदु व यनकुस, ईमान बढ़ता भी है घटता भी है। तो उन्होंने ये बात कही कि ये बाब जो है बाब उमूर अल ईमान, यहाँ पे जितनी बातें की गई हैं आप देखें उसमें ईमानियात नहीं है, लेकिन आमाल है। क्या है? आमाल। अल्लाह ने क्या, वलाकिन्नल बिर्र मन आमना बिल्लाह वल यौमिल आखिर, और उसके बाद आमाल जिक्र कर दिए। यानी आमाल ईमान के अंदर दाखिल हैं। अल्लाह अकबर, क्या कहा? नेकी क्या है? वलाकिन्नल बिर्र मन आमना बिल्लाह, नेकी ये है कि जो वलाकिन्नल बिर्र, नेकी क्या है? बर्र मन आमना बिल्लाह, जो अल्लाह पे ईमान लाए उसकी नेकी, और जो अल्लाह के आखिरत के दिन पे ईमान लाए, मलाइका पे ईमान लाए, किताब पर ईमान लाए, अंबिया नबीजीन पर ईमान लाए, और इसके साथ साथ आतल माल अला हुब्बिही, और वो माल अता करे अपनी कराबत दारों पर, ज़विल कुर्बा, यानी जिस माल से मोहब्बत करता हो वो अपने कराबत दारों पर उस माल को लुटाए, वल यतामा, और यतीमों को दे, और यतीम, यतीम कौन होता है जी? जिसकी वाल, जिसके वालिद का उसकी बलूगत से पहले इंतकाल हो जाए, जिसके वालिद का
उसकी बुलूगत से पहले इंतकाल हो जाए, यानी बुलूगत के बाद अगर वालिद का इंतकाल हो गया तो वो यतीम नहीं होता। तो यतीम को दे और मसाकीन को दे, वबन सबील और इबन सबील को कि जो मुसाफिर हैं, वसाइलीन फिर रिकाब और जो वसाइलीन और सवाल करने वाले, वफिर रिकाबी और गर्दन आजाद करने में, यानी इन सब चीजों में माल अता करे। ठीक, माल अता करे। बुलूगत मीन्स एक कोई शख्स एज ऑफ मैच्योरिटी पे चला जाए। बुलूगत मीन्स एज ऑफ मैच्योरिटी। वसाइलीन वफिर रिकाबी व अकाम अस्सलात व आता ज़कात, और नमाज कायम करे और ज़कात अता करे। अभी मजे की बात यह है, ज़कात का जिक्र बाद में आए और दीगर पहले आ गया कि जी वो माल अता करे। इसका मतलब यह है कि ज़कात के अलावा भी इंसान को माल खर्च करना चाहिए, इसलिए इसको ज़कात से पहले लाए। नहीं, ज़कात तो करनी करनी है, लेकिन ज़कात के अलावा भी माल इंसान को खर्च करना चाहिए। इसकी लॉजिक के बुलूगत के बाद क्यों यतीम कंसिडर नहीं होता, ये अरबी का तरीका है। अरबी में कोई अगर 30 साल का बूढ़ा है या कोई 30 साल का मर्द है, उसके वालिद का इंतकाल हो जाए तो आप उसको यतीम कहेंगी? नहीं कहेंगी। इसलिए जो बुलूगत से पहले बच्चा है उसी के वालिद का इंतकाल हो तो उसको यतीम कहा जाता है। कोई 50 साल का बूढ़ा हो, उसके वालिद का इंतकाल हो, आप उसको यतीम कहेंगे? है, एक उर्फी तौर पर या लुगवी तौर पर तो कह सकते हैं हमारे वालिद हमें छोड़ के चले गए या हम यतीम हो गए, इस तरह की बात तो की जा सकती है, लेकिन शरी तौर पे वो यतीम नहीं होता। अल्लाह अकबर। नमाज कायम करी उसने और ज़कात अदा की, वल मुफून बि अहदिहिम, और अपने अहद को पूरा करने वाले हैं, इज़ा आहदु, जब वो मुआहदा करते हैं, वस्साबिरीन, और उनमें ये भी सिफत होती है कि वो सबर करने वाले होते हैं, फिल बासाई वज़्ज़राई, तकालीफ में और मुश्किलात में सबर करने वाले होते हैं, वहीन अलबास, और जंग के मौके की सख्ती को देखकर, हीन अलबास, जंग के मौके की सख्ती को देखकर भी सबर करने वाले होते हैं। यानी नेक वो है कि जो सबर करे, जो नमाज पढ़े, जो जकात अदा करे, अपने मुआहदे की, अपने किसी भी प्रॉमिस की, किसी वादे की पासदारी करे, उसको पूरा करने वाला हो, अपनी कमिटमेंट को पूरा करे। A man of his words, इंसान अपने अल्फाज, अपनी जबान का होता है, मोमिन जबान का पक्का होता है, एक दफा कह दिया तो बस वो वादे का कलमा उतारना जरूर, वादे का कलमा कहना जरूरी नहीं है, इंसान को अपनी कमिटमेंट पे पूरा उतरना चाहिए कि वल मुफून बे आहदी, जो ये करे ये भी नेकी है, यानी ये करने वाला ये असल नेकी है, और इसके साथ साथ जो इन सबको ज़कात के अलावा माल दे वो भी नेकी है, और जो इन तमाम चीजों पे ईमान लाए, असल नेकी तो ये है, इन ये सारे काम करना असल नेकी है। नेकी ये नहीं कि इधर रुख करके नमाज पढ़ ली, इधर रुख करके नमाज पढ़ ली, हाँ अल्लाह कहे इधर करके पढ़नी है तब वो नेकी होगी, वरना रुख इधर से उधर करना इसका कोई फायदा नहीं है जब तक अल्लाह हुक्म ना दे। उलाइक अल्लदीना सदकू, यही वो लोग हैं जिन्होंने सच कहा, वो उलाइक हुमुल मुत्तकून, और वही लोग हैं जो तकवा रखते हैं, अल्लाह से डरते हैं। या अय्युहल्लदीना आमनु, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, सूरतुल बकरा, ये सूरत मदनी सूरत है, और इस सूरत में आपको मदनी सूरतों में जैसे बहुत से मसाइल, फिक्ही मसाइल मिलते हैं, इसमें भी ये मिलेंगे, और आप देख रहे होंगे पिछले एक दो रुकू से फिक्ही मसाइल आना स्टार्ट हो गए हैं। पिछली रुकू में हमने हराम और हलाल, क्या हलाल है क्या हराम है, इसके बारे में पढ़ा, इसके साथ साथ हमने क्या पढ़ा, हाँ जी हराम हलाल के बारे में पढ़ा, और क्या क्या चीजें हराम हैं, क्या क्या चीजें हलाल हैं, इसके बारे में पढ़ा। उससे पहले हमने कुछ हज के बारे में बातें पढ़ी थी, तवाफ के बारे में बातें पढ़ी थी, और अब हम किसास के टॉपिक पे आ गए हैं, किसास बदले के टॉपिक पे आ गए हैं। किसास क्या है? या अय्युहल्लदीना आमनू,
कुतिबा अलैकुमुल किसास, ए लोगों जो ईमान लाए हो, कुतिबा लिख दे गए हैं, अलैकुम तुम पर क्या लिख दी गई है, अल किसास किसास लिख दिया गया है। अरबी में किसी भी चीज को फर्ज करने के लिए अमर का सीगा इस्तेमाल होता है। अमर का मतलब ऑर्डर, या आप नहाफ सर्फ में पढ़ रहे होंगे या पढ़ेंगे, ऑर्डर का सीगा इस्तेमाल होता है। यानी कुरान सुन्नत में कहीं भी ऑर्डर का सीगा आ जाए तो इसका मतलब वो अमल वाजिब या फिर फर्ज हो जाता है। लेकिन बाज औकात अमर के सीगे की जगह ऑल्टरनेटिव टू अमर सीगा आता है, वो चीजें जो अल्फाज होते हैं यदुल्लु अला अल अमर, जो अमर पे दलालत करते हैं, से एक ये है कुतिबा अलैकुम, लिख दिए गए हैं, इसका मतलब आप पर वाजिब है। जैसे आगे भी आएगा या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पे रोजे फर्ज कर दिए गए हैं। इसी तरह यहां भी लिखा गया कुतिबा अलैकुमुल क़िसास, तुम पर क़िसास को फर्ज कर दिया गया है। किस में? फिल क़त्ला, फिल क़त्ला, यानी क़त्ला जमा है कतील की। कतील किसको कहते हैं? कतील बमाना मक्तूल, जिसको कत्ल किया जाए। कत्ल किए जाने में तुम्हारे लिए क़िसास है। अल हुर्र बिल हुर्री, आजाद को आजाद के बदले, वल अब्द बिल अब्दी, गुलाम को गुलाम के बदले, उनसा बिल उनसा, एक यानी खातून को खातून के बदले। यानी अगर कोई किसी को कत्ल करेगा तो उसका किसास क्या है? उसके बदले उसको कत्ल किया जाएगा। कोई अगर किसी को कत्ल करे तो उसके बदले उसको भी कत्ल किया जाएगा, इल्ला ये कि उसके अहले खाना, जो उसके लवाहिकीन हैं, उसके रिश्तेदार हैं, उसके रिलेटिव्स हैं, औलाद है, बीवी है, बाप है, शोहर है, जो भी, वो उनको माफ कर दे। फमन उफिया लहू मिन अखीही, बस जो भी माफ कर दिया गया, यानी माफ भी किया जा सकता है। माफ करने की क्या सूरतें हैं? नंबर वन, बगैर कोई दियत लिए माफ कर दिया। दियत वो पैसे होते हैं कि जो आप, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं दियत को, जी जी कोई मदद करे मेरी ताकि ऑनलाइन वालों को समझ आ जाए। दियत को समथिंग मनी नहीं, इसका एक खास लफ्ज है, ब्लड मनी। ब्लड मनी, तो जो किसी को कत्ल कर दे, पहली सूरत तो ये है कि वो कहे कि जी भाई इसको मारो, नहीं, हम कहेंगे इसने हमारे बाप को, हमारे बेटे को, हमारी बीवी को, हमारे शोहर को कत्ल किया है, तो ब्लड मनी कहते हैं, रैंसम नहीं कहेंगे, सेटलमेंट नहीं कहेंगे, रैंसम तो अगवा करने पे होता है। हा? तो अगर कोई कहे कि नहीं भाई मैं माफ नहीं करता, आप इसको मारो, इसने हमारे मालिक को मारा है, तुम मारो इसे, तो फिर तो काजी के पास, जज के पास कोई सूरत नहीं है कि उसको छोड़ दे। लेकिन अगर वो ब्लड मनी ऑफर करता है, यानी अगर कहा जाए कि भाई आप ये ले लीजिए पैसे और हमें जाने दीजिए, तो ये जायज है। यानी माफी की दो तीन सूरतें हो सकती हैं, कि या तो बगैर ब्लड मनी लिए ही माफ कर दे, या फिर थोड़ा सा ले और ज्यादा ना ले, यानी कुछ ले और कुछ ना ले, कुछ अमाउंट माफ कर दे। तो दोनों सूरतें हो सकती है माफ करने की, और माफ करना ये ज्यादा बेहतर है। इसीलिए यहां कहा फमन उफिया लहू मिन अखीही, बस जिसको माफ कर दिया गया मिन अखीही, अपने भाई की तरफ से। यानी बताया गया कि कातिल जिसने कत्ल किया है, सही है उसने गलत काम किया है, लेकिन अखी ही, अखी का, वो तुम्हारा भाई है, तो भाई होने के नाते तुम उसको माफ कर सकते हो। नहीं, भाई कह के इशारा दिया कि माफी देना ज्यादा बेहतर है। लेकिन अगर कोई ब्लड मनी मांग रहा है या फिर दियत मांग रहा है, तो वो दियत शैउन मिन अखीही शैउन फत्तिबाउन बिल मारूफी, तो फिर
किसी भी तरह उसको माफ करे तो फिर उसकी इत्तिबा करना उर्फ के साथ ये जायज है, यानी करनी चाहिए। और अदा उन इलैही भी एहसान, और उसको अदा भी करना चाहिए एहसान के साथ। यानी अगर इंसान के पास इस्तेदात हो, वो ब्लड मनी दे सकता है, दियत दे सकता है, तो फिर उसको ताखीर या टाल मटोल नहीं करना चाहिए, उसमें डिले नहीं करना चाहिए, बल्कि दे देनी चाहिए। इस्तेदात के बावजूद दियत ना देना ये जायज नहीं है। अल्लाह के रसूल का फरमान है, मतलुल गनी जुल्मुन, गनी जिसकी जिसके पास इस्तेदात हो उसकी टाल उसका टाल मटोल करना जुल्मुन, ये जुल्म है जी। जी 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 ऐसे ही है, रियासत का काम है। किसी ने किसी को कत्ल किया तो भाई ऐसे नहीं, भाई कुरान में तो अल-हुर्र बिल-हुर्र वल-अब्द बिल-अब्द, जाओ भाई मारो उसको जाके, ठीक, तो ऐसे नहीं करना है। बल्कि वो रियासत के पास जाए, गवर्नमेंट के पास जाए, मुकदमा दर्ज कराए, केस चलाए, और फिर उसको कैसर किरदार तक पहुंचाए। ذَلِكَ تَخْفِيفٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَرَحْمَةٌ, ये तुम्हारे रब की तरफ से तख्फीफ है। तख्फीफ क्या होती है? तख्फीफ आसानी, किसी हुक्म में हुक्म को कम कर दिया गया हो। भाई इसमें क्या आसानी है? ये जो दियत लेना है ना, ये आसानी है। इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन कहते हैं, बनी इसराइल में हुक्म ये था कि सिर्फ किसास लेना था। बनी इसराइल में दियत का कॉन्सेप्ट नहीं था कि पैसे दे के इंसान माफी तलाफी करवा ले, लेकिन उसमें सिर्फ किसास होता था, पैसे जितने भी दे दे लेकिन बदला लेना है। फमाने आता दा, पर इसके बावजूद अगर जो हद से तजावुज करे, बाद अजालिक फलहु अजाबुन अलीम, पस उसके लिए अजाब अलीम है, अजाब अलीम है। अल्लाह अकबर। वलकुम फिल किसास हयातुन या उलिल अलबाब, ए लोगो किसास में ही तुम्हारे लिए हयात है, जिंदगी है। ये कितनी अजीब सी बात है, किसास का मतलब तो दूसरे की जान लेना है ना, जो किसी को कत्ल कर दे उसके बदले आप उसकी जान लें। लेकिन अल्लाह क्या कह रहे, वलकुम फिल किसास हयातुन, हयात है, जिंदगानी है, इसी में तुम्हारा तुम्हारी असल दुनिया की तरक्की है। लेकिन ये बात इंसान को समझ नहीं आएगी, लेकिन किन को आएगी समझ? या उलिल अलबाब, ए अकल वालो, ए लुब वालो, लुब किसको कहते हैं? अकल को। ए लुब वालो, लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। अल्लाह अकबर। उलमा कहते हैं कि ये आयत अपनी जामईयत और इख्तिसार में, अपने कॉम्प्रिहेंशन में और अपने एक कॉम्प्रिहेंसिव होने में और अपने एक इख्तिसार में, मुख्तसर होने में, ये बेनजीर है, इसकी कोई मिसाल नहीं है। इतनी सी आयत है और इसमें कितनी कितना कितना बड़ा इसके अंदर इंसान को वो कहते हैं ना, एक मैसेज दिया गया है। जैसे आप सऊदी अरब को देख लें, वहां पे ये हदूद कायम है, वहां पर हदूद कायम है, किसास कायम होता है वहां पे, और सबसे ज्यादा क्राइम रेट वहां पे कम है। क्राइम होता है, हर जगह होता है, ब्लैक शीप्स और इन एवरी कम्युनिटी, लेकिन क्राइम कम होता है जहां पे किसास हो। एक दफा आप किसी को दुनिया के सामने सूली पे लटका दें, उसको फांसी दे दें, दूसरे 10 दफा लोग, 10 लोग 10 दफा करने से पहले 10 दफा सोचेंगे कि करें या ना करें। हा? जितने आपके यहाँ ज्याती के, रेप वगैरह के केसेस होते हैं, 2-3 को ही आप लटका दें, फिर पता चलेगा क्या होता है, कितना इन चीजों में कमी आती है। जुल्म ज्याती का बाजार गर्म है, हर कोई एक दूसरे को काट खाने के लिए दौड़ता है। यहाँ पे 2-3 को ही सजा मिल जाए, सब सीधे हो जाएंगे।
अगर इंसान माफ कर दे तो क्या कयामत में इस बारे में सवाल होगा? नहीं होगा। इंसान माफ कर दे, इंसान का माफ करना जरूरी है। इंसान माफ करेगा तो अल्लाह माफ करेगा जी। सियासत अगर सही फैसला ना करे, जैसा कि आजकल इंसाफ नहीं मिलता, तो बात यह है कि रियासत को ही तरजीह दी जाए, वरना कल को कोई आपको मार के चला जाएगा, फिर आपके घर वाले क्या करेंगे? ये कहेंगे, वो आपको ये कह के मार के चला जाएगा, इसने हमें मारा था। कानून अपने हाथ में इंसान को नहीं लेना चाहिए। कुरान की एक आयत है, क्या? अल्लाहु अकबर, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। अल्लाह गाफिल नहीं है। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यअमलुज जालिमून। अल्लाह जो जुल्म करने वाले हैं, जो अमल करते हैं, अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। दुनिया में तो बच गया, दुनिया में तो अपने आपको बचा लिया, पैसे खिलाकर, जज को खरीद कर और भाग कर मुल्क तब्दील करके, लेकिन आखिरत में कैसे बचेगा? आखिरत में तो सजा मिलेगी, और दुनिया में अगर सजा मिल गई तो आखिरत की सजा से कम है। बहुत से सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सजा है, इंसान अगर तौबा कर ले तो दुनिया में जो हुदूद कायम होती है, ये उसके गुनाह का कफारा बन जाती है, कि आखिरत में फिर सजा नहीं होगी अगर दुनिया में सजा मिल गई। तो बहुत से सहाबा खुद नबी अलैहिस्सलाम के पास आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह हमसे ये जुल्म हुआ है, ये हमसे गुनाह हुआ है, हम पे हद नाफिज कर दीजिए। क्यों? क्योंकि वो जानते थे अगर दुनिया की जो सजा है, दुनिया की सजा अगर मिल गई तो आखिरत की सजा बहुत संगीन है, उससे हम बच जाएंगे। तो दुनिया में तो इंसान बच गया, आखिरत में नहीं बचेगा। अतीउल्लाह वर रसूल व उलुल अम्र, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, और जो उलुल अम्र है, लीडर्स हैं, उनकी इताअत करो। क्या कुरान पढ़ने के बाद सदकल्लाहुल अजीम कहना सही है? नहीं, ये ऐसा पढ़ना साबित नहीं है। माना तो सही है, अल्लाह जो अजीम है उसने सच कहा, इसका तर्जुमा ये है, लेकिन हर दफा कुरान पढ़ने के एंड में ये बात कहना, ये सहाबा से साबित नहीं है जी। आज हम यही रोकेंगे। अगली क्लास में वसीयत के मसाइल आ रहे हैं, वसीयत के बड़े डिटेल्ड मसाइल हैं, वसीयत वाजिब है नहीं है, कितनी करनी चाहिए, किसको करनी चाहिए, कब करनी चाहिए, कोई अगर वसीयत करके चला जाए तो उसको कौन अदा करे, ये सारी चीजें इंशाल्लाह ट्यूसडे को हम अल्लाह की तौफीक से डिस्कस करेंगे। अभी तक कोई सवाल कर लें, हमारी नमाज का टाइम हो गया है जी। आपको कोई सवाल है? क्लच बांधना, क्लचर क्या होता है जी? सर पे क्लिप किस लिए लगाते हैं? हाँ, नॉर्मल बाल रोकने के लिए क्लिप लगाना, इसमें क्या मसला है? कोई मसला नहीं है, लगाया जा सकता है, इसकी मिसालें हमें सुन्नत से भी मिलती है। ठीक, वसीयत पर अमल ना किया जाए, इस पर बात कीजिएगा जी। बिल्कुल, जोड़ा बांधना जायज है जी, बिल्कुल जायज है, इसमें कोई मसला नहीं है। यतीम नाबालिग लड़की भी हो सकती है जी, बिल्कुल, जो नाबालिग है उसका वालिद फौत हो जाए तो वो यतीम है। एक्टिंग के पैसे कमाना, ये भी हराम कमाई में है एक्टिंग। पहले तो देखें एक्टिंग सही है या नहीं है, एक्टिंग वाला काम अगर सही नहीं है तो उसको कमाना भी सही नहीं है। क्रचर से बाल बहुत ऊंचे उठाकर बांधना जायज नहीं है ना जी? अगर आप अबाये में, स्काफ में आप अपने एक पोनी या अपने क्लच को, क्लिप को ऊपर करके आप बांध रही हैं कि जैसे आपके सर की हाइट से ऊपर चला जाता है, तो ये जायज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कयामत के दिन, कयामत के करीब ऐसी खवातीन निकलेंगी कि आप उनके सरों को देखेंगे, असने मतिल बुख्ती, के ऊँटों की कुहानों की तरह उनके सर होंगे।
तो ये जायज नहीं है। ऑनलाइन डेटा एंट्री करना जायज है? जी बिल्कुल जायज है, इसमें क्या मसला है। सिंधी मुआशरे में कहा जाता है जिसकी माँ मर जाए उसके लिए बाप के जाने से ज्यादा बदनसीबी है। बहरहाल ये शरी तौर पे भी सही है मेरे हिसाब से, तो माँ चली जाए तो माँ जन्नत जो है माँ के कदमों में है, तो अगर माँ चली गई तो जाहिर है बाप के जाने से ज्यादा बदनसीबी है। बालों का जोड़ा बांधकर नमाज पढ़ना जायज नहीं है? जायज है, मना नहीं है। नमाज में जोड़ा बांधना जायज है? जी जायज है। आप जिसको सवाल करना है उसका माइक अनम्यूट कर दें। चलें जी, नमाज का टाइम हो गया। सुभानकल्लाह व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत।